आपको बार बार छींकें आ रही हैं बहुत ज़्यादा, तो आप परेशान हैं, छींकें एकदम आपको परेशान कर रही हैं, तो आप कनिष्का उंगली को पहली उंगली और अंगूठे के बीच में लेकर के उसको दबाएं। ऐसा लगातार 1-2 मिनट दबाएं तो आपको छींक आनी बंद हो जाएंगी। और अगर आपके घर में हरा धनिया है तो उसको रगड़ करके थोड़ा सा सूंघ लेंगे तो आपकी छींकें बंद हो जाएंगी।